वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो व्यूअर्स, आपको बताया था कि शादी पे जाना है, तो आज हम शादी पे जा रहे हैं और वहाँ पे भाई सिंगर आ रहा है, सिंगर अदील सावल। तो वहाँ पे आपको एंजॉय करवाएंगे, उनके गाने सुनवाएंगे, तो मज़ा आएगा बहुत। तो आज आप देख सकते हैं मैंने फुल तैयारी कर ली है और रेडी हो चुका हूँ। अब जाने लगे हैं हम शादी पे और सीधा वहीं पे आपको जाके मिलेंगे। तो वहाँ पे एक सिंगर आ रहा है, तो वहाँ पे आपको एंजॉय करवाएंगे, बहुत ही मज़ा आने वाला है। आज है जागा, तो मज़ा बहुत आएगा। आपने वीडियो पूरी देखनी है और मज़े करवाएंगे आपको। तो ये मैं जा रहा हूँ, भाई मेरा जा रहा है करजन। ये देख सकते हैं सारे रेडी हो गए हैं, ये भी छोटे भी हैं और मैं भी हूँ। लुक दिखाना मेरी ज़रा, कैसा लग रहा हूँ आप कमेंट में बताना। व्यूअर्स, अब जाके फिर आपको वहीं पे मिलते हैं। ज़रा मोबाइल से पैसे निकलवाते हैं जैस कैश से, ताकि शादी पे जाएं, वहाँ पे थोड़ा जेब में खर्चा हो ना खाने पीने के लिए। तो आप चलते हैं, चलें? आओ फिर। कौन सी बाइक पे, मेरे वाली या मेरे वाली? व्यूअर्स, चलते हैं, आपको फिर वहीं जाके मिलते हैं दुकान पे और उसके बाद फिर शादी पे जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह। आ गए ये तो कर दो। कौन है वो? भूल गया जरा नहीं जाना ला। पैसे निकलवा के आ गए हैं, अब आपको सीधा शादी में मिलते हैं, शादी वाले घर, ठीक है? फिर आपको वहाँ पे एंजॉय करवाएंगे। फिर हम फाइनली शादी वाले घर में पहुँच गए हैं और वहीं पे खड़े आपको लाइटें वगैरह नज़र आ रही होंगी, ये आप देख सकते हैं। और अभी फ़िलहाल सेटिंग नहीं हुई, अभी कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। जब हो जाएगी फिर आपको दिखाएंगे। फ़िलहाल हम जल्दी आ गए हैं ना, जल्दी आ गए हैं। अभी सेटिंग वगैरह हो रही है, उसके बाद जब वो जो सिंगर का कहा था वो आएगा, उसके बाद आपको दिखाएंगे। बड़ा ही है। नाले सटे आके दे देना, सटे नाले कपड़े ये भी है ना वीडियो पर हैं दे रहे दे उन्हें याद है ए ढोल जी में बजे नहीं क्या सामने ए यही वैसे ना ए ढोल वाला यही हो सी लगता नहीं है खाली वजह से बजे से बात ओ कुछ है कुत्ते उतरने पड़े थे कुत्ते वैसे कुत्ते वैसे गोली निकाल हाथ तेरी ठीक है प्राण सीधा बंदे रहे जो बस मार मोगे हां करिए
सिंगर दिल सावल आ गया है, आपको दिखाते हैं। हेलो चेक छोटे बॉल पे छोटे बॉल पे इस वीडियो का अगला पार्ट देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के बाद वो वीडियो अपलोड होगी और उसमें सिंगर अदिल सावल की वीडियोस हैं और बहुत अच्छी हैं, वो इससे भी अच्छी वीडियो होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि जो मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसी वक्त आपके पास आ जाए। मिलते हैं आपको नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।